بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إمدادكم إمدادكم أجرا جو غم آزادكم دردین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کے سارا پیر کامل کاملا رحمہ خواجہ امیر الدین ولی قطب عالم پناہ بہالے ما غریباں ہو خدا رایقنی گا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما مل کے بڑی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا اللہ رب العالمین دی حمد و ثنا تو بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات والا صفات ہدیہ درود و سلام دا نذرانہ عرض کرنے تو بعد واجب الاحترام معزز علماء کرام نعت خوانانے شری بیان بانیان محفل نقیب محفل اج دی پاکیزہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ باب دے اس علاقہ دے اندر انعقاد پذیر ہے بندے گنہگار نو بھی حکم سی میں بھی حاضر ہو گیا محفل پاک دی صدارت فرمارے عالم نبیل فاضل جلیل عالم بعمل حضرت علامہ مولانا قاری غلام محمد قادری صاحب امام و خطیب جامع مسجد باغ والی عبد نال خطیب ملت اسلامیہ دائی فکر رضا پاسبان مسلک رضا حضرت علامہ مولانا قاری محمد اظہر قادری صاحب دامت برکاتم العالیہ اور بھی جتنے رفقاء انتظامیہ محفل حاجی عابد صاحب حاجی ساجد صاحب محبوب حسن اور بلال عنایت اور جتنے دیگر رفقاء نے اللہ کریم ساریاں دا حصہ اپنی بارگاہ دے اندر قبول فرمائے بھائی مستری مراتب صاحب مستری مختار صاحب اے پچھو کی ماجہ دی ٹیم ہے آپ نے حکم فرمایا میں حاضر ہاں تے مانگا منڈی تو میرے بھائی محمد شکیل صاحب دے بھائی آپ بھی تشریف لے آئے اور بھی جتنے رفقاء نے فون تے کافی لوگ رابطہ کیتا ہے اللہ کریم ساریاں دا آنا اپنی بارگاہ دے اندر قبول فرمائے بس بھائی چند باتاں نے احباب دے نال میں ادھے گھنٹے دے اندر جتنا بھی ہو سکے میں واضح کرن دی کوشش کراں گا بس تسی توجہ میرے وال رکھنی ہے کیونکہ اجے میں گلی وچ ساں پچھلی محفل تو پہلے بھی فون آیا ہے ہن میں خطاب اجے شروع نہیں کیتا پھر فون آ گیا ہے میں 10 بجے حاضر ساں 10 تو 11 تک ٹائم میں عنایت فرمایا سی تے ہن 11:15 بجے میرا خطاب شروع پہ ہوندا ہے میں 10 بجے آ گیا تو بس چند باتاں نے جڑیاں احباب نے سنیاں نے تے دل وچ جگہ دینی ہے گل ایک بھی ہووے لیکن عمل ہو جائے بیڑا پار ہو جاندا ہے کوئی ایک بھی سینے تے لے کے لے جائے پر وہ عمل ضرور کرے تے کشتی بننے لگ جاندی ہے میں بلا تاخیر بات نو شروع کراں قرآن مجید فرقان حمید دی آیت کریمہ تلاوت کی تھی ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنو اے ایمان والو جملہ تے یہی بہت بڑا ہے جدو پچھلے نبیاں دی واری آئی رب پچھلے نبیاں نو یا ایھا الذین آمنو کہہ کے مخاطب کردا رہا پر جدو یار دے غلامہ دی واری آئی تے حضور دے غلامہ نو فرمایا یا ایھا الذین آمنو اے ایمان والو اتقوا اللہ اللہ کو ڈر جاؤ متقی بن جاؤ پرہیزگار بن جاؤ تقوی اختیار کرو وکونو مع الصادقین تے سچے لوگاں دے لڑ لگ جاؤ اس آیت کریمہ دے اندر اللہ رب العالمین نے 3 چیزاں بیان فرمائیاں کنیاں سارے بولو کنیاں 3 چیزاں پہلی چیز ہے وے خالق کائنات نے فرمایا یا ایھا الذین آمنو اے ایمان والو ایمان کی ہے بندہ کلمہ طیبہ پڑھ کے تے ایمان دے دائرے وچ داخل ہو جاندا ہے تے مشکات المصاحف دی روشنی وچ ویکھیا جائے تے حدیث پاک دا مفہوم حضور فرمایا کہ اوتوں تک کوئی بندہ ایمان والا نہیں ہو سکدا جدو تک مال جان اولاد کائنات دی ہر چیز نال ودھ کے میں محمد نہ پیار نہ کرے پتہ لگا ایمان محبت مصطفیٰ دا نام ہے دوسرا اللہ نے فرمایا اتق اللہ
अल्लाह को डर जाओ, मुत्तकी बन जाओ, परहेदगार बन जाओ, तकवा इख्तियार करो। ये तकवा की ये ते मिलदा कादे नाले, ये भी अल्लाह दे कुरान ने कुलिया बयान फरमाया। तो अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहन नासु उबुदू रब्बकुमुल लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। अल्लाह फरमाया कि मेरी इबादत करो, मैं और रब जिन्हें तुहानू पैदा किया है ते तुहाडे तो पहले अनु पैदा किया है। अद कीते या अल्लाह जे तेरी इबादत करिए ते अता की करेगा। अल्लाह फरमाया लअल्लकुम तत्तकून, मेरी इबादत कर मैं तेनु मुत्तकी बना देवांगा। पता लगा ईमान मुहब्बत मुस्तफा का नाम है ते तकवा इबादत दे नाल मिल गए। अद कीते या अल्लाह ईमान भी है ते तकवा भी है, हुण साडी जन्नत पक्की है। अल्लाह फरमाया ईमान ते तकवा तेरे कोल दौलत है। ये दो काम हो गए, जिथे दौलत होवे उथे डाकू डाका मार दे। फरमाया जे ईमान ते तकवे दी दौलत नु महफूज रखना चाहना है ते तीसरा काम बाकी है। या अल्लाह ओ कहिए, अल्लाह फरमाया वा कुनु मा सादिकीन, जे तू चाहना है तेरा ईमान ते तकवा बचिया रवे, किसे वली दे हत्था च हत्थ फड़ा, किसे वली नु ईमान ते तकवे दा पहरेदार बठा, फिर तेरा ईमान भी सलामत रवेगा, तेरा तकवा भी सलामत रवेगा। ईमान ते तकवा बचाना ही ते फरमाया किसे अल्लाह वाले दे हत्था च हत्थ फड़ा। तुसी आखोगे जी वली ईमान ते तकवे दा किवें पहरेदार है, मैं बात सुना के अपनी बात नु पक्का करा। हजरत इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह ताला अलैह सारी उम्र मुनाजरे कीते ते बड़ी रब रब कीती। जदों आया ना वक्त अखीर ते शैतान आ गया। शैतान आके कहंदा फखरुद्दीन सारी उम्र बड़े मुनाजरे कीते ते रब रब कीती आ, दस रब नु पहचाने आ किवें। हजरत इमाम फखरुद्दीन राजी ने फरमाया रब इको ही है। शैतान कहंदा दलील दे, आपने दलील दी, शैतान रद्द कर गया। दूसरी दलील दी, शैतान रद्द कर गया। तीसरी दलील, शैतान रद्द कर गया। दलील देंदिया देंदिया 360 दलील दितियां, शैतान सारियां ही रद्द कर गया। पर जो तो किसी कामल पीर के हाथों च हाथ हो फिर ईमान जाया नहीं जाता। जो तो शैतान ने सारिया दलील रद्द कीतियां ना, दूर नदी के किनारे थे हजरत इमाम फखरुद्दीन राजी का पीर है जिसका नाम है नजमुद्दीन कुबरा। आप उसे वजू पे करते हैं तो पीरा विलायत की निगाह के नाल वेख्या मुरीद मेरा हो ईमान शैतान लै जाए। तकरीर इतने सुनो, सुभान अल्लाह, कर जा क्या क्या जाए। मुरीद मेरा हो ईमान शैतान लै जाए। हजरत नजमुद्दीन कुबरा ने उत्थे खलो के आवाज मारी, फरमाया फखरुद्दीन शैतान नु जवाब दे दे, मैं खुदा नु एक मानना ते बगैर दलीलों ही मानना। मैं खुदा नु एक मानना ते बगैर दलीलों ही मानना। पता लग गया जी अल्लाह वाले दे हाथ च हाथ दईए ते ईमान जाया नहीं होंदा। रब बार बार सानू औलिया दी बारगाह दा दर्श दे रहे है। आइए मैं इस आयत दा तर्जमा आरिफां दे सुल्तान हजरत सखी सुल्तान बाहू कोलो करावां। तो आरिफां दे सुल्तान फरमांदे ने नाल कु संगी ते संग ना करिए, ते कुल नु लाजना तरबोज नहीं थी दे, ते पावे तोड़ मके ले जाइए, हुकमा दे पुत्र कदे हम सुनी थी दे, ते पावे मोतिया चो चुगाइए, उफारे खुद कदे मीठे नहीं होते, मेरा कामिल बाहो ते पावे से मना खंड पाए खुद। अल्लाह ने फरमाया यारी लानी है ते मेरे यारा दे नाल लाई, अर्द की अल्लाह तेरा यार कौन है। अल्लाह ने फरमाया वली मेरा यार है, अर्द की अल्लाह तेरे यार दी यारी दा फायदा की। अल्लाह ने फरमाया वहा सुना उलाइका रफीका, अल्लाह फरमाया बड़ा चंगा यार है। अर्द की अल्लाह वली किन्ना कु चंगा यार है, फरमाया किते जागे दुनिया दा यार यारी छड़ जांदा है, उठे जाके मेरे यार दी यारी शुरू हो जाती है। दुनिया का यार बड़ा भी चंगा यो है, जेड़ा अपने यार नु कहता मैं तेरे ना कबर दियां कंधा तक यारी निभावांगा। दुनिया का यार जिन्ना भी चंगा यो है, कबर
ਦੀਆਂ ਸੱਦਾਂ ਤੇ ਆ ਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਯਾਰ ਦੀ ਯਾਰੀ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਯਾਰ ਹੋਵੇਗਾ ਦੋ ਬੁੱਕਾ ਮਿੱਟੀ ਸਿਆਦਾ ਪਾ ਆਵੇਗਾ ਪਰ ਮਰ ਕੇ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜਾਵੇਗਾ ਜਿੱਥੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਯਾਰ ਯਾਰੀ ਛੱਡ ਜਾਵੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾਰੀ ਮੇਰੇ ਯਾਰਾਂ ਨਾਲ ਲਾ ਲੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਰੀ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕੰਮ ਆਏ यारी शुरू हो जाती है इस वास्ते चाहिए कि यारी अल्लाह वालियां दे नाल ही होवे इसे वास्ते कड़ी दा बाबा ते कह गया बुरे बंदे दी यारी यारो इते जिने दुकान लोहारा वो कपड़े भावे कोंज कोंज पई इते चींगा पैन हरावारा चंगे बंदे दी ओ यारी यारो दाता अली हजवेरी दे बूहे ते की लैण जाने आ हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी दे बूहे ते की लैण जाने आ असी अल्लाह वालियां दी चौखट बार बार क्यों मलने आ ए हजरत मौलाना रूम कोलो पुछिए कि वली दी यारी फायदा की देंदी है उच्चा बोलो यार सुभान अल्लाह मैनू पता है 15 मिनट लंघ गए ने 15 मिनट होर बोलना पैना सुभान अल्लाह ए वली दी यारी किन्ना फायदा देंदी है हजरत मौलाना रूम फरमाते ने एक सी आजड़ी ते जंगल विच बकरियां पिया चारे ते जदों आजड़ी बकरियां चार के घर नूं तुरिया ते एक बकरी इज्जड़ चो विछड़ गई जेड़ी बकरी विछड़ी ना ओदे पिछे बघियाल लग गया अगे अगे बकरी दौड़दी जावे ते पिछे पिछे बघियाल बकरी दौड़दी दौड़दी एक पहाड़ दी चोटी ते आ गई ते थल्ले निगाह मारी ते थल्ले गार है पिछे निगाह मारी ते पिछे बघियाल है ते बकरी नूं ख्याल आया जे छाल मारा ते डुब के मरनी आ जे छाल ना मारा ते बघियाल खा जाएगा फैसला करके बकरी ने गार वे ते छाल मारी ते पिछे बघियाल ने भी छाल मारी औथे करके बकरी खुब गई औथे करके बघियाल खुब गया पर मंदर बड़ा अजीब है बकरी भी दल दल च दसदी जा रही ते बघियाल भी दसता जा रहा पर वेखन वाला मंजर ए वे बघियाल पिया रोवे ते बकरी पई हसे बघियाल पिया रोवे ते बकरी पई बोलो बोलो बघियाल पिया रोवे ते बकरी पई बघियाल बोल के कहना मर मैं भी जाना तुम्हें जाना मैं पिया रोना ते तू पई हसनी बघियाल कहना मैं भी गार दी अंदर तुम्हें गार दी अंदर इतने डुब के मैं भी मरांगा डुब के तुम्हें मरेगी पर मैं पिया रोना ते तू पई हसनी कहती मैं क्यों मरा मर तू मर जाओ मैं दस क्यों मरा बघियाल कहना मैं भी गार दी अंदर तुम्हें गार दी अंदर बस तेरे को बचण की गारंटी की है बकरी कहती मेरा मालक बकरियां चार के ले गए उन्हें जाके बकरियां गिन के बाड़े बिच बाड़निया ने बिच मैं नहीं आना बिच मैं नहीं आना बिच मैं नहीं आना मेरे मालक ने आके लप के ले जाने तेरा ते मालक ही कोई नहीं इथे डुब के मर जाएगा बकरी दुनियादारा नु सबक पई देंदी है मेरे दादा साहब दा लंगर खाण वाली ओ फिकर ना करिया जे मेरे गौस दी यारवी खाण वाली ओ फिकर ना करियो हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन दा लंगर खाण वाली ओ फिकर ना करियो बाग पतंग दी नगरी दे ताजदार दा लंगर खाण वाली ओ फिकर ना करिया जे कोटला दे दर दे टुकड़े खाण वाले ओ फिकर ना करिया ने नबी दे मिलाद दा लंगर खाण वाले ओ फिकर ना करिया ने जिन्ना दे साईं सिर ते ओण टुपण नहीं देंदे बचा के ले जांदे साईं सिर ते ओण जिन्ना दे मालक जी ओदे ओण टुपण नहीं देंदे बचा के बोलो बोलो बचा के
मालक जी आंदे होण फिर डुबन नहीं देंदे असी एवें औलिया दा उर्स नहीं सजांदे सानू पता है साडे मालिक ने इना इत्थे भी डुबन नहीं देना ते उत्थे भी डुबन नहीं देना सानू निस्बत ते मान है इत्थे औलिया दी निस्बत है ते दिन कयामत दा होवेगा उत्थे भी बेड़ा निस्बत दे नाल ही पार लगना है उतो भी पार ओ ही होगा जरा निस्बत वाला होगा उदी नहीं सुनी नी जरा कहना नबी की कदर वे भरा जी नहीं करो उथे ओदी नहीं मनी जानी जरा माता ने कहना नबी मर के मटी हो गया है उथे बेड़ा ओदा ही पार लगना है जरा नारे लबई कि मारदा रहा है बेड़ा ओदा ही पार लगना है जरा नारे ताज दारे खत्मे नबूबत मारदा रहा है सानू तैयारी बोलो बोलो सचियां दे पता सच्चा कौन है बली कौन है बली होवे जिहदा चेहरा वेखिए ते रब याद आ जाए जिहदी सूरत ते निगाह पवे ते रब याद आ जाए बल्कि उलमा ने किताबां च लिखे है वली कामल होंदा होवे जिहदे एक हाथ च कुरान होवे ते दूसरे विच हदीस होवे एक एक कदम इन करके पुट के रखे ते कुरान ते हदीस दे मुताबिक रखे उहनूं वली किहा जांदा है ते इस दौर दे अंदर सारी दुनिया ने एक वली वेख्या है जिहड़ा बदाहर चल ते नहीं सी सकदा पर व्हील चेयर ते बह के ऐसा वली सी जिहड़ा एक वार चेहरा वेखदा सी दिल अल्लाह कहण ते मजबूर हो जांदा सी वली होंदा ही होवे जिहनूं रब वेख्या रब याद आ जाए जिहड़ा भी ज़ियारत करदा रहा उहदे दिल विच अल्लाहू दीआं हूकां वजदीआं रहीआं ये ऐसा वली कामल सी झुकिया भी नहीं ते विकिया भी ते ये वली दी निशानी है वली झुकदा भी नहीं ते विकदा भी तुसीं आखोगे ओह किवें लाहौर दी नगरी दा तारेदार हज़रत मियां मीर रहमतुल्लाह ताला अलैह आप लाहौर दे अंदर डेरे लाए ना ते औरंगजेब आलमगीर बादशाह उत्थों पिया गुजरे ते वेख्या आस्ताना सी बाहर पीरां दा ते लोग बड़े पीरां दे आस्ताने ते रश लगा ही रहिंदा ते बाहर रश बड़ा सी ते औरंगजेब आलमगीर बादशाह कहिंदा इत्थे कौन है ते नाल सी जिहड़े चेले चमचे कहिण लगे जी इत्थे ना एक अल्लाह दा वली है नाम है हज़रत मियां मीर रहमतुल्लाह ताला अलैह ते कहिण लगा होवे ना ते मैं भी मुलाकात करा हुण बादशाह सी ते बादशाही दा नशा बड़ा भैड़ा हुंदा है एक बांदर मुआ वजीरे आदम बनया ना तो इन्हू भी नशा बड़ा चढ़िया है ये जिन्हें कानून पास पिया करता है सारे इस्लाम के खिलाफ पिया करता है 18 साल तो घट उम्र का इस्लाम कबूल नहीं कर सकता मैं इस्लाम तेरे प्यो दा है तू दस इस्लाम का ठेकेदार किधरों तवज्जो फरमाओ उधर भी बादशाही सी हूँ बादशाह गुजरिया तो कहता मैं मिला वा जो मिलन आया ना तो बाहर पीर का खलीफा तो मुरीद बैठा जो बॉडीगार्ड है तो मुरीद बड़े तगड़े होंगे ने तो सियाने भी बड़े होंगे ने वह बादशाह नेड़े आया ना तो कह लगे जी मैं पीरों मिलना है उन्हें कहा जा तुरै जा पीर साहब आराम पे करते हैं उन्होंने गल बड़ी दिल से वजी मैं वक्त का बादशाह इन्हें गल नहीं सुनी तो है भी पीर का चेला है पीर नहीं पीर का खादम है ये तो खादम गल नहीं सुनता अंदर बाबे का की हाल होगा वो जो तुरै ना
इन करके ना एक रूका लिख के पीरां दे मुरीद नूं देख के कहिंदा फिर पीरां नूं दे दई ते मैं चले हां। उन्हें कहा चलिया ते है तू है कौन है? मैं जी औरंगजेब आलमगीर बादशाह वा ते मैं तुर चले हां। तू गल नहीं सुनी तू अन्ना पीर साहब आराम पे करदे ने ते रुका पीरां नूं दे दई। और रुका दे के तुरिया ना अजे वो थोड़ा जिहा दूर गया ते अंदरों पीरां दा पैगाम मुरीद नूं आ गया रुका लैके अंदर आवे ना रुका लैके आ बई। ये रुका लैके गया उन्हें हुण रुके ते लिखिया की है जी है ते वली है अल्लाह वाला है ते अल्लाह वालिया को सारी फैद लैण आउंदे ने ते पर वली दे बूहे पहरेदार जचदा नहीं। उन्हें ना एक गल लेके रुका दिता ते हजरत मियां मीर रहमतुल्लाह ताला ले आपने रुका पढ़िया ना ते रुके दे पिछले पासे जवाब लिखिया ते मुरीद नूं फरमांदे ने खोली ना उहदे पिछे जा जिहड़ा लिख के दे गया ही उह पढ़ के सुनावे ते फिर सुनी मैं की लिखिया है। वो पढ़ के सुनावे ते फिर सुनी मैं की पीरां दे मुरीद ने इंज करके रुका पढ़िया पिछों बादशाह ने आवाज मारी बादशाह रुका मुरीद ने पकड़िया मुरीद ने रुका पढ़िया युद्ध लिखिया पहरेदार का ताना मारने वाले कहना बलिया के बुवे ते पहरेदार नहीं होने चाहिए। पीरां ने जवाब लिखिया तेरा जुमला चंगा नहीं लगिया तू कहना बलिया के बुवे पहरेदार चंगे नहीं लगते असल पहरेदार का हाकी बली रखदा असल तरीका ये वे बली दे बुवे ते पहरेदार होना चाहिए। फरमाया मैं पहरेदार ता बिठाया है मेरे दर ते को दुनिया का कुत्ता आया फैजाबाद बड़े बड़े कुत्ते आए ने बाबा जी आ भी लै लो बाबा जी आ भी लै लो बाबा जी आ भी लै लो पर मुआकिब तो हट जाओ। फरमाया कट जावांगे मर जावांगे ना कुरान ने दर्श दिता है ना मुस्तफा दे फरमान ने दर्श दिता है बात हक दी खादम रदवी करेगा। फिर जिन्ना चिर हक दी बात कीती जदों आशिक रसूल दुनिया तो उठे है दो त्रै दिहाड़े आपका जिसम मुबारक प्या रहा ते नारा की बजदा रहा आहा लबईक का नारा बजता रहा अजे नहीं मारना बाद च मारियो गल सुनो लबईक का नारा पता है नूर किन्ना देंदा है दो त्रै दिहाड़े नारा यही बजता रहा जिवें जिवें लबईक का नारा बजता रहा उवें उवें चेहरे का नूर भी बढ़ता गया है जिवें जिवें नारा बजता रहा उवें उवें चेहरे का नूर भी ते बाबा जी दुनिया तो जा रहे रोशन चेहरा लेके जा रहे लहद में इश्के रुखे ईसा का दाग ले के चले लहद में इसके रुखे ईसा का दाग ले के चले अंधेरी रात सुनी थी चराग ले के चले लब्बे या रसूल अल्लाह लब्बे लब्बे जी मैं किबला बुजुर्गों का हुक्म है दोबारा पढ़ लीए उच्चा जा को सुभान अल्लाह बाबा जी चेहरे का नूर लेके जा रहे लहद में इश्के रुखे ईसा का दाग लेके चले चलिया ते है तू है कौन है? मैं जी औरंगजेब आलमगीर बादशाह वा ते मैं तुर चलिया तू गल नहीं सुनी तू अन्ना पीर साहब आराम पे करदे ने ते रुका पीरां नूं दे दई। और रुका दे के तुरिया ना अजे वो थोड़ा जिहा दूर गया ते अंदरों पीरां दा पैगाम मुरीद नूं आ गया रुका लैके अंदर आवे ना रुका लैके आ बई। ये रुका लैके गया उन्हें हुण रुके ते लिखिया की है जी है ते वली है अल्लाह वाला है ते अल्लाह वालिया कोलों सारी फैद लैण आउंदे ने ते पर वली दे बूहे पहरेदार जचदा नहीं। उन्हें ना एक गल लेके रुका दिता ते हजरत मियां मीर रहमतुल्लाह ताला ले आपने रुका पढ़िया ना
रुके दे पिछले पासे जवाब लिखे ते मुरीद नूं फरमांदे ने खोली ना उहदे पिछे जा जिहड़ा लिख के दे गया ओ पढ़ के सुनावे ते फिर सुनी मैं की लिखे है ओ पढ़ के सुनावे ते फिर सुनी मैं की पीरा दे मुरीद ने अज करके रुका पड़िया पिछो बादशाह नूं आवाज मारी मुरीद ने रुका पड़िया युते लिखिया पहरेदार दा ताना मारन वालिया कहना बलिया दे बुवे ते पहरेदार नहीं होने चाहिए पीरा ने जवाब लिखिया तेरा जुमला चंगा नहीं लगया तू कहना बलिया दे बुवे पहरेदार चंगे नहीं लगदे असल पहरेदार दा हाकी बली रखदा है असल तरीका ये वे बली दे बुवे ते पहरेदार होना चाहिए फरमाया मैं पहरेदार ता बिठाया है मेरे दर ते को दुनिया दा कुत्ता नाया दुनिया दा कुत्ता ते फैजाबाद बड़े बड़े कुत्ते आए ने बाबा जी आ भी लै लो बाबा जी आ भी लै लो बाबा जी आ भी लै लो पर मुअक्किब तो हट जाओ फरमाया कट जावांगे मर जावांगे ना कुरान ने दर्श दिता है ना मुस्तफा दे फरमान ने दर्श दिता है बात हक दी खादम रदवी करेगा फिर जिन्ना चिर हक दी बात कीती जदों आशिक रसूल दुनिया तो उठे है दो त्रै दिहाड़े आपका जिसम मुबारक प्यार रहा नारा की बजदा रहा आहा लबईक दा नारा बजदा रहा अजे नहीं मारना बाद च मारियो गल सुनो लबईक दा नारा पता है नूर किन्ना देंदा है दो त्रै दिहाड़े नारा यही बजदा रहा जिवें जिवें लबईक दा नारा बजदा रहा उवें उवें चेहरे दा नूर भी बढ़दा गया है जिवें जिवें नारा बजदा रहा उवें उवें चेहरे दा नूर भी ते बाबा जी दुनिया तो जा रहे रोशन चेहरा लेके जा रहे लहद में इश्के रुखे ईसा का दाग ले के चले लहद में इसके रुखे ईसा का दाग ले के चले अंधेरी रात सुनी थी चराग ले के चले लब्बे या रसूल अल्लाह लब्बे लब्बे जी मैं किबला बुजुर्गों का हुक्म दोबारा पढ़ लीए उच्चा जाको सुभान अल्लाह बाबा जी चेहरे का नूर लेके जा रहे लहद में इश्के रुखे ईसा का दाग लेके चले लहद में